वक्फ कायद्याविरोधात बुलढाण्यात मुस्लिम संघटना आक्रमक ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्डाच्या आदेशानुसार देशभरात व बोर्ड बचाव अभियान राबवण्यात येत आहे याच पार्श्वभूमीवर आज बुलडाणा जिल्ह्यातील मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्डाच्या पदाधिकाऱ्यांकडून एकत्र येत जिल्हाधिकारी कार्यालयावर मुख मोर्चा काढून जिल्हाधिकाऱ्यांना निवेदन सादर करण्यात आले व बोर्ड कायदा रद्द करण्याच्या मागणीसाठी मुस्लिम समाजानं आता आक्रमक भूमिका घेतली आहे पुढील सात जुलै पर्यंत दर शुक्रवारी मुस्लिम बांधव वेगवेगळ्या प्रकारे आंदोलन करणार असल्याचं मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्डच्या वतीनं सांगण्यात आलंय आज 2 मई 2025 को ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड की ओर से पूरे भारत देश में जित, देश के जितने कलेक्टर ऑफिस है वहाँ पर पर्सनल लॉ बोर्ड की ओर से हमारे भारत देश के प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को एक मेमोरेंडम पहुँचाया गया है भारत में जो मौजूदा बीजेपी हुकूमत ने वक्फ कानून जो एक काला कानून है जो असंवैधानिक है और जो भारत के संविधान के खिलाफ है आर्टिकल 25, 26 के खिलाफ है जिसके जरिए से यहाँ वक्फ प्रॉपर्टी को हड़पने की कोशिश की जा रही है मस्जिद मदरसे खबरिस्तान खानका और जमीनों को इस कानून के जरिए छीनने की कोशिश की जा रही है तो भारत के तमाम मुसलमान और यहाँ के इंसाफ पसंद हमारे हिंदू भाई और दीगर माइनॉरिटीज इस कानून का विरोध करते हैं उसी को लेकर यहाँ कलेक्टर ऑफिस में एक मेमोरेंडम भारत के सदर जमहूरिया को दिया गया है इस उम्मीद के साथ कि भारत हुकूमत इस पर गौर करेंगी और इस काले कानून को वापस लेगी